हेलो गाइस, हेलो एवरीवन। आप लोगों को मैं दिखाना चाहती हूँ हमारे यहाँ की चूजा, जो आप मेरे पिछले ब्लॉग में देखे होंगे। बहुत छोटू सी थी और यहाँ पे मैं मटर छिल रही हूँ गाइस। और ये देखिए, इसे घूमना चाहिए बाहर, लेकिन ये यहाँ घर पे है गाइस। इसकी आदत हो चुकी है क्योंकि ये मेरी वीनी के साथ खेलती है और यहाँ पे वीनी सो रही है गाइस। और ये घर में रहती है, इसे बाहर जाना पसंद नहीं है। जब हम बाहर जाते हैं तब ये बाहर जाती है। तो ये कर रही है नखरे। ये मेरा पूरा शिट, मेरा पूरा मटर खराब कर रखी है ये। ओके गाइस, ये है हमारी मस्तीखोर चूजा।